बिहार के 6 जिलों में 14 मई को ब्लैकआउट का हाई अलर्ट। 15 मिनट तक छाया रहेगा मौत जैसा सन्नाटा। जानिए आखिर क्या है यह महाड्रिल। नमस्कार, आप देख रहे हैं स्टार टीवी बिहार। मैं हूं आपके साथ अपराजिता सिंह। 14 मई की शाम को लेकर पूरे बिहार में खलबली मची हुई है। प्रशासन ने साफ ऐलान कर दिया है कि उस दिन शाम ठीक 7 बजे जैसे ही सायरन की गूंज आपके कानों में पड़ेगी, वैसे ही आपको अपने घरों, दुकानों, शॉपिंग मॉल्स और दफ्तरों की सारी लाइटें तुरंत बंद कर देनी है। यह ब्लैकआउट पूरे 15 मिनट तक चलेगा, यानी शाम 7:15 बजे तक इन 6 जिलों के आसमान में सिर्फ अंधेरा और गलियों में सन्नाटा होगा। अब आप सोच रहे होंगे कि भाई अचानक ऐसा क्या हो गया? क्या कोई दुश्मन देश हम पर हमला करने वाला है या कोई बहुत बड़ी आफत हमारे सर पर मंडरा रही? तो सुनिए, पैनिक करने की बिल्कुल जरूरत नहीं है, लेकिन जागरूक होना हर नागरिक का फर्ज है। असल में यह कोई वास्तविक खतरा नहीं है, बल्कि बिहार पुलिस, जिला प्रशासन और नागरिक सुरक्षा विभाग, सिविल डिफेंस की ओर से की जा रही एक मॉक ड्रिल है। आसान भाषा में कहें तो यह एक बहुत बड़ी रिहर्सल है, ताकि कल को अगर खुदा न खास्ता कोई युद्ध छिड़ जाए, कोई हवाई हमला, एयर स्ट्राइक हो या कोई भयानक प्राकृतिक आपदा आए, तो उस वक्त हमारा प्रशासन और बिहार की आम जनता कितनी तेजी से और कितने अनुशासन के साथ अपना बचाव करती है, इसे परखा जा सके। यह ड्रिल इसलिए की जा रही है क्योंकि पटना और सीमांचल के ये जिले सुरक्षा के लिहाज से बेहद संवेदनशील माने जाते हैं। प्रशासन यह देखना चाहता है कि इमरजेंसी की स्थिति में हमारा रिस्पॉन्स सिस्टम कितना तगड़ा है। जैसे ही सायरन बजेगा, बिजली इसलिए काटी जाएगी ताकि ऊपर आसमान से देख रहे किसी भी दुश्मन को आबादी वाले इलाकों का सटीक पता न चल सके। यह सुरक्षा का एक पुराना और दुनिया भर में अपनाया जाने वाला सबसे कारगर तरीका है। इस 15 मिनट के दौरान आपको अपने इलाके में सुरक्षा बलों की गाड़ियां, एम्बुलेंस और फायर ब्रिगेड के सायरन और उनकी तेज हलचल दिखाई दे सकती है। यह सब इसलिए होगा ताकि देखा जा सके कि अंधेरे के बीच इमरजेंसी गाड़ियां कितनी जल्दी मौके पर पहुंच सकती है। प्रशासन ने हाथ जोड़कर सभी बिहार वासियों से अपील की है कि इस दौरान घबराए बिल्कुल नहीं। सबसे बड़ी बात तो यह है कि सोशल मीडिया पर फैलने वाली अफवाहों से बचें। कुछ लोग आपको डराने की कोशिश करेंगे, झूठी खबरें फैलाएंगे कि कोई हमला हो गया है, लेकिन आपको सिर्फ सरकारी सूचनाओं पर भरोसा करना है। यह ड्रिल आपकी और हमारे बच्चों की सुरक्षा के लिए। सोचिए, अगर सच में कभी ऐसी नौबत आए तो क्या हम तैयार हैं? क्या हमें पता है कि हमें कहाँ छुपना है और कैसे अपनी लाइटें बंद करनी है? इसी तैयारी को पुख्ता करने के लिए यह 15 मिनट का अंधेरा चुना गया है। प्रशासन ने सख्त हिदायत दी है कि सायरन बजते ही नागरिकों को ब्लैकआउट के नियमों का पालन करना होगा। इस दौरान सड़कों पर बेवजह ना घूमें और बिजली के भारी उपकरणों का इस्तेमाल न करें। यह ड्रिल हमें भविष्य की किसी भी बड़ी चुनौती से लड़ने की ताकत देगी। अधिकारियों का कहना है कि इतने बड़े पैमाने पर बिहार में पहली बार ऐसी मॉक ड्रिल हो रही है और इसकी सफलता पूरी तरह से आप लोगों के सहयोग पर निर्भर करती है। तो क्या आप तैयार हैं 14 मई की शाम 7 बजे अपने घर की लाइटें बंद करके देश की सुरक्षा में अपना छोटा सा योगदान देने के लिए? याद रखिएगा, आपकी एक छोटी सी सावधानी आने वाले समय में हजारों जानें बचा सकती है। बिहार के इस बड़ी सुरक्षा ड्रिल को लेकर आपकी क्या राय है? क्या आपको लगता है कि ऐसे अभ्यास से हम आपदाओं के लिए तैयार हो पाएंगे? अपनी राय कमेंट में जरूर बताएं। अगर आपको यह जानकारी जरूरी लगी तो वीडियो को लाइक और शेयर करें ताकि कोई भी अफवाह का शिकार ना। ऐसी हर ताजा और सच्ची अपडेट्स के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। सतर्क रहे, सुरक्षित रहे, देखते रहे स्टार टीवी बिहार। धन्यवाद।